नमस्कार दोस्तों, एवरीवन इन ट्रैवल बाय न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है। अभी हम बैठे हैं ट्राम में। यह नई ट्राम कतर में एक और ट्राम, ये ट्राम फ्री है। Parents are kindly requested to supervise children during the ride. Wish you a pleasant ride. यह दोस्तों कतर जहाँ पर लड़कियाँ काले रंग का बुर्का पहन कर रखती है और काले रंग का सूट पहनते हैं और मुंह अपना अच्छी तरह ढक के रखती हैं और किसी की तरफ देखती हैं। और अगर खाना खाना है फिर भी बुर्के से नीचे से खाना है, बुर्का नहीं हटाना। यह है कतर। अगर लिफ्ट में भी आपको ब्लैक सूट में कोई कतर वाली लड़की मिल जाएगी तो आपकी आंखों से वो आके नहीं मिलाएगी। यह है कतर। وهي الأقرب إليه فراح تمشيها وطلق مندرين وليتلدوها ومطاعم ومقاهي فيها وانسى. The next stop is at Baraha station, which is nearest to Baraha Timshir.